एक बर्ड है बार टेल्ड गॉडविड सैंडपाइपर फैमिली का। ये 5 ईयर ओल्ड बर्ड ने लॉन्गेस्ट फ्लाइंग जर्नी का रिकॉर्ड बनाया। इसने अपनी जर्नी स्टार्ट करी 13 अक्टूबर 2022 को अलास्का से और 11 डेज के बाद आफ्टर 13,650 किलोमीटर जर्नी 24 अक्टूबर को ये पहुंचा तास्मानिया साउथ ऑफ मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया। साइंटिस्ट इसको ट्रैक कर पाए बिकॉज उसके ऊपर टैग लगा हुआ था। और फ्रेंड्स इसमें फिजिक्स क्या है, तो ये बर्ड का बायोनिक मैकेनिज्म ऐसा बना हुआ है कि जब ये फ्लाई करता है तो नीचे की तरफ जो लैमिनार फ्लो होता है वहां पे प्रेशर ज्यादा, वेलोसिटी कम होती है, ऊपर की तरफ प्रेशर कम, वेलोसिटी ज्यादा होती है। तो बर्नौली के प्रिंसिपल के हिसाब से कंटिन्यूअसली फ्लाई कर सकता है। अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और शेयर जरूर करें।